टाटा भरोसे का एक ऐसा नाम जिसे किसी पहचान की जरूरत नहीं है। वही टाटा ग्रुप एयरबस के साथ इंडिया में डिफेंस एयरक्राफ्ट की मैन्युफैक्चरिंग करने वाले हैं। आज की तारीख में इंडिया दुनिया का लार्जेस्ट डिफेंस इंपोर्टर है और सिर्फ हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड ही इंडिया में डिफेंस एयरक्राफ्ट की मैन्युफैक्चरिंग करता है। टाटा और एयरबस की इस पार्टनरशिप से 56 C295 एयरक्राफ्ट बनाए जाएंगे, जिसको इंडियन एयरफोर्स $2.6 बिलियन के अंदर खरीदेगी। और इस डील का सीधा फायदा होने वाला है टीसीएस, टाटा मोटर्स और टाटा एडवांस सिस्टम्स लिमिटेड को। तो कमेंट करके बताएं कि आपके पोर्टफोलियो में टाटा का कौन सा स्टॉक है।